शॉक अलर्ट! यूएस और यूके के वॉरशिप्स ताइवान स्ट्रेट में घुस गए। चाइना ने तुरंत अपनी फोर्सेस भेजी। गाइस, 12 सितंबर को यूएस का यूएसएस हिगिंस और यूके का एचएमएस रिचमंड ने ताइवान स्ट्रेट क्रॉस किया। ये रूटीन पेट्रोल था, इंटरनेशनल लॉ के अंडर, बट चाइना ने इसे अपने टेरिटरी में इंट्रूजन बोला। पीएलए ने नेवी और एयरफोर्स भेजी फॉर मॉनिटरिंग, सेइंग ये पीस के लिए थ्रेट है। यूएस ने कहा दिस इज फ्रीडम ऑफ नेविगेशन। चाइना के क्लेम्स गलत है। ताइवान चाइना टेंशन बढ़ रहा है। ये ट्रांजिट पीस का मैसेज है। आगे क्या होगा कमेंट में बताओ। लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करो फॉर अपडेट्स।